कितने आदमी थे? हाँ? अरे बोल, मुझे तो आता ही है क्या? अच्छा, वो तो तुम सब थे तो फिर भी खाली होते बेकार है। क्या सोच के आए थे? किसाता बहुत खुश होगा। हाँ, शाबाशी देगा तू। हाँ, तुम अरे ओ सामा, कितना इनाम रखे सरकार हम पे? पूरा 50,000। सुना, पूरा 50,000। और ये इनाम किस लिए रखे? कि जब यहाँ से 50-50 को दूर गाँव में जब कोई बच्चा रोता है, हाँ? तो क्या कहती है माँ? कि चुप हो जा, वरना गब्बर सिंह आ जाएगा। और ये अलग दे, तीनों गब्बर सिंह का नाम मिट्टी में मिला लिए। बंदूक दिखो। हाँ, कितने गोली उसके अंदर? 6 आदमी 3 और गोलियां 6। ये बहुत नई इंसाफी है। ये बच्चों, नई इंसाफी। हाँ, इसको हम छुटा ही देते हैं। अब ठीक है, अब ठीक है। हाँ, और इसको हम घुमा ही देते हैं। किस हिस्से में गोली है, किस हिस्से में नहीं, हमको कुछ नहीं पता, हमको कुछ नहीं पता। अब देखे हैं किसे क्या मिलता है। इनमें 3 हिस्से में जिंदगी और 3 हिस्से में मौत बंद है। पहले शुरुआत तुमसे करते हैं। अरे ये अभी बच गया। देखते हैं इसका नसीब क्या कहता है। और ये भी बच गया। और अब देखते हैं तेरा क्या होगा मुस्टंडे कारिया। क्या खाया है? आपका नमक खाया हूँ। नमक खाया है तो ये लो, अब गोली खा। अरे ये भी बच गया। वाह, सबके सब बच गए। कमाल हो गया भाई, इस सारे तीनों के तीनों बच गए। धन्यवाद दोस्तों, ऐसे ही कुछ है।